अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहिद मेो और आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपनी यूएसबी को, पिन ड्राइव या फ्लैश को एज आ रैम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपको पता ही होगा कि रैम सिर्फ डाटा को आर्जी तौर पर स्टोर करने का ही काम नहीं करती बल्कि और भी बहुत सारे काम करती है। तो यूएसबी सिर्फ ये काम करेगी कि आपके डाटा को आर्जी तौर पर स्टोर करने में मदद देगी। तो मेरे कहने का बेसिकली जो मतलब है वो ये है कि इससे आपकी स्पीड में ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन बेहतर हो जाएगा। पहले से जो आपकी स्पीड होगी वो इम्प्रूव हो जाएगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपनी यूएसबी को प्लग इन कर लीजिए, उसे कंप्यूटर में लगा दीजिए और उसके बाद माय कंप्यूटर को ओपन कर लीजिए, दिस पीसीबी जिसे हम कहते हैं। और उसके बाद उस यूएसबी को सबसे पहले फॉर्मेट कर लीजिए और यहाँ से रिस्टोर डिवाइस डिफ़ॉल्ट्स और उसके बाद स्टार्ट। और ये फॉर्मेट कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपने इसे क्लोज़ कर देना है और उस यूएसबी की प्रॉपर्टीज़ को ओपन करना है। और यूएसबी की प्रॉपर्टीज़ ओपन करने के बाद आप यहाँ पर सेकंड लास्ट ऑप्शन देख सकते हैं, रेडी बूस्ट। तो इसे ओपन कर लीजिए और ये कुछ देर वेट कीजिए। उसके बाद आप देख सकेंगे यहाँ पर आपके पास 3 ऑप्शन मौजूद हैं। तो आप लास्ट वाले को सिलेक्ट कर लीजिए, मार्क कर लीजिए यूज़ दिस डिवाइस और इसे फुल कर दीजिए। उसके बाद अप्लाई कीजिए। रेडी बूस्ट इज़ कॉन्फ़िगरिंग योर कैशे। ये कुछ प्रोसेसिंग होगी। उसके बाद ओके और लीजिए, हो गया। ये यूएसबी जो है ये फुल हो गई है। इसका मतलब ये है कि इसमें अब डाटा स्टोर हो रहा है आर्जी तौर पर, यानी कि ये एज आ रैम इस्तेमाल हो रही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप ऐसा मेमोरी कार्ड से भी कर सकते हैं, एसडी कार्ड से भी कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप ऐसी ही टिप्स और ट्रिक्स देखना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मेरे चैनल स्मार्ट टेक को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसी ही अच्छी अच्छी टिप्स और ट्रिक्स लाता रहता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।